हाय। डेल लैपटॉप इंस्पिरन 153520 इसमें हार्ड ड्राइव अपग्रेड कर रहे हैं। बैक साइड जो सारे स्क्रू लगे वो सारे ओपन करते हैं। सारे स्क्रू ओपन कर दिए। अब ये बैक पैनल को कार्ड या कोई भी ओपनर से आप ओपन करेंगे आराम से। इसमें चारों साइड लॉक होते प्लास्टिक के। ये लॉक सारे ओपन हो गए। अब इसमें हार्ड डिस्क अपग्रेड करेंगे। सबसे पहले बैटरी का कनेक्टर निकालेंगे। उसके बाद में ये हार्ड ड्राइव के जो चार स्क्रू लगे स्क्रू ओपन करेंगे केसिंग के। ये इसका हार्ड ड्राइव का कनेक्टर है और ये केसिंग है। इस केसिंग में जो टैप के नीचे लगे वो चार स्क्रू है जिसमें हार्ड ड्राइव फिक्स होती है स्क्रू के साथ में। ये अपने हार्ड डिस्क ओपन कर दी, नई हार्ड ड्राइव है। सबसे पहले कनेक्टर लगाएंगे। कनेक्टर लगाने के एक बार उसकी साइज चेक करेंगे। उसमें चार साइड में स्क्रू है। चारों स्क्रू लगाने के बाद उस हार्ड ड्राइव को हम फिक्स करेंगे। अब उसका कनेक्टर लगाएंगे वापस। कनेक्टर लगाने के बाद हार्ड ड्राइव के जो स्क्रू अपने ओपन किए थे वो वापस उस पर लगाएंगे। चारों स्क्रू लगाने के बाद बैटरी कनेक्शन वापस। अब इसके बाद बैटरी कनेक्शन वापस लगाएंगे। अभी बैक पैनल वापस फिट करेंगे। इसके चारों साइड जो लॉक होते हैं वो लॉक करेंगे। उसके बाद में स्क्रू लगेंगे चार है। सारे स्क्रू टाइट आराम से फिक्स करेंगे। सारे स्क्रू फिक्स होने के बाद सारे स्क्रू फिक्स करेंगे। फिक्स होने के बाद एक बार लॉक चेक करेंगे सारे। कंप्लीट लैपटॉप लॉक हो गया बैक साइड। अब लैपटॉप ओपन करेंगे। पावर बटन ऑन करेंगे। डेल का लोगो आ गया है। अभी हार्ड ड्राइव शो नहीं कर रही है। सबसे पहले डिवाइस में जाके चेक करेंगे ड्राइवर। यहाँ पे हार्ड ड्राइव शो कर रही है तोशिबा। विंडोज़ के आइकॉन पे राइट क्लिक करके डिस्क मैनेजमेंट। अब इसमें हार्ड डिस्क शो कर रही है उसको ओके करेंगे और हार्ड डिस्क लेके उसका पार्टीशन करेंगे। आप पार्टीशन इसमें तीन चार जो भी आप कर सकते हो पार्टीशन। मैंने तीन पार्टीशन किए इसमें। अब माई कंप्यूटर
चेक करेंगे हार्ड ड्राइव। अभी हार्ड ड्राइव शो कर रही है।